शुक्र है कि गुनाह की कोई बदबू नहीं होती। शुक्र है कि गुनाह की कोई बदबू नहीं होती, वरना ये दुनिया रहने के काबिल ना होती। छोटी सी नेकी को छोटा समझकर छोड़ा न कीजिए। छोटी सी नेकी को छोटा समझकर छोड़ा न कीजिए। ये जन्नत का दरवाज़ा खुलवाने का हुनर बखूबी जानती है। आपको माह रमज़ान का जुमा बहुत मुबारक।